हेलो एवरीवन, दिस इज मी कोको। वेलकम बैक टू माय चैनल। And more here. आज की वीडियो का थीम है स्पाइसी नूडल्स ईटिंग चैलेंज। The लेकिन spicy आज to मैंने spicy. लेकिन आज मैंने नूडल्स में चिकन भी ऐड किया है। Bismillah. आपको Start ज़्यादा करें? आगे होती है खाने मुझे की भूख भी होती बहुत लगी है और है। मजाक मैंने से कहा है भी कि अच्छी स्टार्ट है। करें। चलो जल्दी चैलेंज स्टार्ट करते हैं। The way to more. हाँ। बहुत गर्म आगे है। पीछे नहीं डाल देती हूँ मैं, आज बहुत ज्यादा गर्म है। आज आपको इट कर दो तो मज़ा आ जाए। आ गई हैं आप मिस कोको। जैसे मुझे आइसक्रीम के चैलेंज में मज़ा आता है ना, मैं ठंडा ठंडा खा सकती हूँ। इसी तरह आपको स्पाइसी नूडल्स में आपको ये है जो आप गर्म भी खा सकते हो, स्पाइसी भी एक साथ खा सकते हो, दोनों चीज़ वैसे खा भी सकते हो। ज्यादातर मैं ही जीतती हूँ। ये आइसक्रीम कब आप चैलेंज सिर्फ कौन आइसक्रीम जीता है? जीतती हो? तो मैं ज़्यादा ठंडा खा सकती हूँ, ज़्यादा गर्म और स्पाइसी नहीं खा सकती। मजा आया, मुझे बहुत मजा आया। मज़ा है ना? लिप से फिर बाद में पता चलता है बर्निंग का। अच्छा तैयार होशियार। चलो चलो गंदे आओ, हाथों से ना लगाओ ना प्लीज। ये भी गंदे ही है। चलो हाँ, ये कम यहाँ गंदे से हैं, ये palm कम से गंदे हैं। लगाते रहो, ओके, palm। one। कहा था ना मज़ा आया, लेकिन मुझे नूडल्स बहुत मज़े की थी। हार जाती हूँ मैं नूडल्स चैलेंज, लेकिन मुझे नूडल्स खा के मज़ा आता है। आपको मज़ा आया? बहुत ज्यादा। मिलती हूँ अगली वीडियो में किसी और फूड चैलेंज फूड थीम के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मेरे वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट कर दो और शेयर भी कर दे। सारे सीक्वेंस में भूल गई। ज्यादा ही लगी है। पर जोर का लगा है कि स्पाइस। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।